समानता की चाह रखने वाली एक कविता। नाम है एक उड़ान आज़ादी की, जो लेना चाहती है एक मादा पंछी। सुनिए इस कविता में। घोंसले में चुप बैठ मैं देख रही थी उस बांझ को। घोंसले में चुप बैठ मैं देख रही थी उस बांझ को, जो उड़ रहा था नीले गगन के किले को हासिल किए, और लहरा रहा था अपने मर्द भरे पंखों को देख के नीचे। घोंसले में बैठ मैं उसको देख रही थी, उसने भी मेरे तरफ देखा, नजर में तुच्छता लिए। नजर नीले गगन का शनशाह समझ वो दिखा रही थी मगरूरता, जो कह रही थी उड़ान तेरे बस की बात नहीं, तू जन्मी है घोंसला संभालने के लिए। उसकी मगरूर नजर मुझे नीचा दिखा रही थी और मेरे मन को डस रही थी। ये पीड़ा न तन को सहन हुई न मन को सहन हुई, बल्कि मेरे रक्त में ज्वाला बन चल उठी। उस दाह ने मेरे पंखों को ऐसा फड़फड़ाया कि मैंने पल में बिजली बन उड़ान भरी। मैं उड़ती रही, उसके नजरों में नजर डाली, और उसकी तानाशाही नजर मुझे देर सिर्फ मगरूरता बरसा रही थी। मैं उड़ती रही पंखों में सातों जन्मों का बल लिए। मैं उड़ती रही उस मगरूरता को पछाड़ने के लिए। मैं उड़ती रही। वो अपने सिंहासन पर था, न टस था न मस था। वो अपने सिंहासन पर था और उसका गुरूर तो मदमस्त था। मैं उड़ती रही। अब मेरे पंख जवाब देने लगे, उनमें पीड़ा होने लगी, पर मैं उड़ती रही। सदियों के सवालों को जवाब देने के लिए मैं उड़ती रही। मैंने तन मन का बल पंखों में समेटा और उड़ने लगी। बस मैं उसके पास पहुंचने ही वाली थी। ऐसे में मेरे पंखों ने हथियार डाल दिए। सिर्फ जीत सिर्फ 4 उंगली दूर थी। हाय मेरे अपने पंख बेजान हो गए। मैंने और कोशिश की, पर पंख जंग हार चुके थे। पर मैं हारने वाली नहीं थी। मैं हार मानने वाली भी नहीं थी। मैं निकली थी किसी को हराने, पर मैं खुद ही हार रही थी। यही सोच के मैं चीख उठी। उस चीख से आसमान भी कांप उठा, मानो आसमान में बैठा भगवान भी हिल उठा। मैं हारने वाली नहीं थी। कैसे हारूं? वो मगरूरता मुझे हंस हंस डस रही थी। मैं हारने वाली नहीं थी, कैसे हारूं? मैंने अपने दाएं पंख को देखा तो चौंक उठी। फिर मैंने बाएं पंख को देखा तो और चौंक उठी। मैंने बार बार अपने पंखों को देखा, फिर उस बांझ के विशाल पंखों को देखा तो मैं खुद ही हैरान हो गई। मैं अपने ही पंखों में कुछ बोझ लिए उड़ रही थी। हाँ, मैं अपने ही पंखों में कुछ बोझ लिए उड़ रही थी और वो बांझ मुक्त उड़ रहा था। मैंने देखा मेरे पंखों को कुछ धागों ने जकड़ रहा था। जकड़ लिया था, जो मेरी उड़ान को रोक रहे थे, जो मुझे मुक्त उड़ान भरने नहीं दे रहे थे। मैं हैरान हो गई अपनी ही भूल पे।
मेरे मन का लावा जोर से फूट उठा, मेरे मन का लावा जोर से फूट उठा, मेरे मन का लावा जोर से फूट उठा। मैंने अपनी तीक्ष्ण नजर उन धागों पे डाली और अपने नुकीली चोंच से उन धागों को तोड़ फेंका, उतार फेंका, और अपने नुकीली चोंच से उन धागों को तोड़ फेंका, उतार फेंका। अब मेरे पंख बंधन से मुक्त थे, अब मेरे पंख बंधन से मुक्त थे, मुक्त उड़ान भरने के लिए। और उन्होंने ऐसी उड़ान भरी कि पल में वो नीला किला चूर चूर हो गया। मैं उड़ती रही, बस उड़ती रही। देर बाद नीचे नजर घुमाई तो दूर वो बांझ था, नीचे मुंडे घुमाए। मैंने नजर घुमा ली तो देखा अनोखा नजारा। पहली बार नीचे सुंदर हरियाली थी, लहराता पानी था, हवा का साथ था, और ऊपर सुंदर सा चांद था। मैं मुक्त उड़ने लगी पहली बार चांद की तरफ, चांद को पाने के लिए। मैं मुक्त उड़ने लगी पहली बार चांद की तरफ, चांद को पाने के लिए। और निसर्ग के स्वर्ग को चखते चखते मैं उड़ती रही, और आज भी उड़ती ही हूँ, क्योंकि मैं एक ईगल हूँ, ईगल, मुक्त उड़ान भरने वाली। क्योंकि मैं एक ईगल हूँ, ईगल, मुक्त उड़ान भरने वाली, रुकावट के धागों को उतार फेंकने वाली, अपने पंखों को आज़ादी देने वाली, और अपनी आज़ादी को आज़ाद रखने वाली। मैं ईगल हूँ, ईगल, मदमस्त बाँझ को हराने वाली। मैं ईगल हूँ, ईगल, चांद को पाने की तमन्ना रखने वाली। मैं ईगल हूँ, ईगल, मैं ईगल हूँ, ईगल, आज़ादी की उड़ान भरने वाली। मैं ईगल हूँ, ईगल।